बेसिकली ये फॉरेस्ट के अंदर ये पूरा प्रॉपर्टी बना हुआ है जिसमें हमने स्टे किया था। आई बी शोइंग यू अ टूर ऑफ दिस प्रॉपर्टी। सो इन्होंने बना बहुत ज़्यादा अच्छा रखा है। थोड़ा सा अंदर आना पड़ता है एंड पार्किंग ऑन रोड करनी पड़ेगी आपको, बट वर्थ है बिकॉज यहाँ के ना कोई व्हीकल्स का नॉइज़, ना लोगों का नॉइज़, कोई क्राउड नहीं, एंड आप नेचर के बीच में, जो रीज़न है हमारे सिटी से बाहर आने का। सो दिस इज़ द एंट्रेंस। ओके, इन्होंने बहुत अच्छे से बनाई है। एंड यहाँ से थोड़ा सा आपको मतलब रोड नहीं है यहाँ पे कोई भी, आपको थोड़ा सा खुद वॉक करके आना पड़ेगा। सो वंशिल भी है, तो इनका एंट्रेंस है। एंड रात को ही बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था, या लाइटिंग वगैरह हो जाती है। विल शेयर दैट ऑल्सो, यहाँ का नाइट व्यू। सो इन्होंने बहुत अच्छे से बनाया हुआ है। सो दिस इज़ द नेम ऑफ दिस रिजॉर्ट, घुघुती रिजॉर्ट। ये इनका एक कॉटेज है जो आई गेस 2 फ्लोर्स है इसमें, एंड 3 डबल बेड्स है। सो विल शेयर यू लाइक इसमें अभी वीडियो दिखाती हूँ, इसका टूर दिखाते हैं ये अंदर से कैसा दिखता है। सो इट्स कन्वीनियंट फॉर लाइक इफ़ यू आर कमिंग विद योर फ्रेंड्स, बॉयज़ ग्रुप आता है ट्रिप पे, सो इट्स बेस्ट फॉर देम, एंड फैमिली भी ले सकती है। अच्छा, एक ये किसके ऊपर है? ये देखो खुली जगह है। ठीक है, ये ऊपर है। अच्छा, सेम ऐसा ही होगा ऊपर भी ना? ऊपर डबल बेड, 2 बेड। अच्छा ऊपर भी है। चल ऊपर जा। नहीं नेक्स्ट वन इज है, दिस इज द रूम दैट वी स्टेड इन। यहाँ से इसकी स्टेयर्स जा रही हैं। सो आप देख सकते हो इन्होंने ये कैसे कर रखा है। लोग रात को थोड़ा सा डर जा रहे थे, आवाज़ होती थी बिकॉज ये मूव करता है हल्का सा। सो यहाँ से चलते हैं, यहाँ से व्यू बहुत ज़्यादा सुंदर है। बेस्ट पार्ट अबाउट दिस रूम इज़ दिस एरिया। यहाँ पे इन्होंने टेबल चेयर्स बहुत अच्छे से लगा रखी है, रात को लैम्प्स जल जाते हैं। सो यू कैन हैव अ गुड टाइम विद योर फैमिली, एंड दिस इज़ द रूम। सो विल हैव अ टूर ऑफ दिस रूम इज़ वेल। So guys, this is our room. This is the bed. They have a TV, and you could see how it looks. So it's looking good. And this one is the wash basin, and inside is the washroom here. So it's a good one. The view from this room. Clouds नीचे आ रखे हैं. Weather is amazing. So ये बेस्ट है एरिया यहाँ का. You can have a good time here. तो आपको थोड़ा सेपरेट हो जाता है बेसिकली क्राउड से. इन्होंने यहाँ पर सिटिंग का एरिया भी बहुत अच्छा बना रखा है बाहर. एंड यू कुड हैव अ बॉनफायर एज वेल. यहाँ स्विंग भी है, दैट आई विल शो यू. सो दिस इज़ द बॉनफायर एरिया. हमें नहीं बॉनफायर मिल पाया बिकॉज बारिश हो रही थी कंटिन्यूशन में. यहाँ पे सारी लकड़ियाँ गीली हो गई थी, बट यहाँ पे बॉनफायर का अरेंजमेंट है. एंड देन दीज बेंचेस. ये इनका एरिया जहाँ पे आप खाना खा सकते हो. इन्होंने ये सेटअप कर रखा है. दे हैव डीजे टू. सो वी कुड सी द क्रिएटिविटी. कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है. रात को लाइट्स जलाते हैं लोग. एक कॉटेज ये रहा जिसके पास एक बहुत सुंदर सा स्विंग है. आई लव दैट स्विंग.
So rooms are almost same, but the way they have made it and location तो अच्छा है. And this one is double story, so नीचे एक floor है and ऊपर भी एक floor है. This is the swing. So imagine being in the nature on the swing. Amazing.